नमस्कार दोस्तों ये है आयुर्वेदिक दवा कंठ सुधारक वटी। जैसा कि इसके नाम से ही पता चलता है कि ये गले संबंधित समस्याओं की मुख्य दवा है। गले में खराश, आवाज़ का बैठ जाना, कफ, खांसी, गले में दर्द और सांसों की दुर्गंध जैसी समस्याओं में अच्छा परिणाम देती है। सर्दी, जुकाम, खांसी और गले की समस्याओं से राहत प्रदान करके यह शरीर से बलगम को बाहर निकालती है। अगर सांस लेने में परेशानी हो रही है तो भी ये दवा सांस लेने की क्रिया को आसान बनाती है। दोस्तों, इस दवा में पेपरमिंट फूल है जो सर्दी खांसी के रूप में काम करके ठंडी और सुखदायक सांस प्रदान करने के लिए जाना जाता है। इस दवा में जो इलायची है वह शरीर में गर्मी बढ़ाने और फेफड़ों में रक्त परिसंचरण सुधारने में बहुत ही अच्छी मानी जाती है। कंठ सुधारक वटी में मुलेठी, कपूर, लौंग, इलायची, जावित्री जैसे आयुर्वेदिक हर्ब्स शामिल किए गए हैं। अगर आपके गले में कफ जम गया है तो भी यह दवा जमे हुए कफ को बलपूर्वक बाहर निकालती है। गला बैठ गया है या गले में दर्द है तो इन समस्याओं में भी यह दवा लाभकारी है। इस तरह यह आयुर्वेदिक दवा कंठ सुधारक वटी सर्दी, कफ, खांसी, गला बैठना, अरुचि, मंदाग्नि, श्वास रोग आदि जैसी समस्याओं का नाश करती है। ये दवा गोलियों के रूप में है और इसमें चूसने वाली गोलियां हैं। दोस्तों, इसकी 1 से 2 गोली दिन में 5 से 6 बार चूसनी है। दवा आयुर्वेदिक है, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। कई आयुर्वेदिक कंपनियां इस दवा का निर्माण करती हैं। तो दोस्तों, ये थी गले की समस्याओं की आयुर्वेदिक दवा कंठ सुधारक वटी। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई दवा की जानकारी लेकर। नमस्कार।